आज 1 जनवरी के दिन कुछ शिकारी लोग हमारे झारखंड के राष्ट्रीय पक्षी कोयल को गुलेल से मारकर जख्मी कर दिए हैं, जिसको हम लोग के द्वारा सेवा दिया जा रहा है। सेवा हमारे किशोर भैया दे रहे हैं। उसको पानी वानी पिलाया है, अभी तो थोड़ा शांत है, अभी डर गया। नहीं, आप शांत हो गए। उसको ठीक करके हम लोग वापस से आसमान में छोड़ देंगे।